गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून। सो डियर पेरेंट्स, आई वेलकम यू ऑल द फर्स्ट वर्चुअल मीट विथ आवर ऑनरेबल प्रिंसिपल सर मिस्टर आर जगदीश रेड्डी सर, हु हैड जॉइंड दिस इंस्टीट्यूशन ऑन 25th April 2022। ही इज एन एक्सीलेंट एकेडमिशियन as well as very efficient administrator. Now, this meeting has been organized to discuss academic performance of your ward and other related issues. So I request all the parents to please listen him. And if you want to share your problem, you will share your problem at last. And so you all are requested to listen him peacefully. Sir, I request you to please address the parents, those who have joined now. Thank you, sir. Thank you, sir. Good afternoon. And Glenn for joining today. And thank you, esteemed parents of very prestigious class, Standard 12. Thank you very much for joining this virtual meet. This is the first occasion I am appearing before you. Before I could start, I must owe my sense of thanks as well as sense of gratitude on behalf of my Devi fraternity, Jhumri Talaiya, Kodarma, Jharkhand. I place record of thanks and gratitude to you all. सब पेरेंट्स को, सब जितने आज जुड़े हुए हैं इस मीटिंग में, अपने घर का काम काज छोड़ के अपना व्यक्तिगत जीवन का कुछ समय मेरे को देने के लिए मैं तहे दिल से आभार प्रकट करता हूँ, सबको सादर नमन करता हूँ। Dear children, to start with, I take this privilege in acknowledging and appreciating your parents, because they have well thought of everything and put you in particular in a very prestigious school, and which is coming under the fold of, under the flagship of DAV, Dayanand Anglo-Vedic Movement. The management sits at New Delhi. It is centrally managed, directly managed. We have three-tier system, the project schools, semi-project schools, as well as the directly run schools. It has a very humble beginning in the year 1886, way long back, which is now at present is a benchmark, is globally recognized, is a brand, it's brand DAV. The branding has come after bagging ASSOCHAM award. We are the ASSOCHAM, our best chain of schools in the world. And once Dr. Khushwant Singh, the noted columnist in Times of India, he wrote, pretty long years back, he wrote that it is the biggest in private education sector, it is biggest NGO imparting quality education since 1886. Globally recognized, it's not in India, not in Asia, rather in the world, it is the biggest NGO imparting quality education for the goodness of the children. So that credit we have. We have 4 million alumni, 1 lakh teachers. We have 900 plus campus sprawling all over India, 39 in abroad. All are affiliated, most of the schools are affiliated to CBSE. Very few are affiliated to state board. This identity is enough. The name is enough. So you should feel free
You should feel proud. You should feel privileged that you are also Devian. If I remember, with topmost honor, the first alumni, the first child who studied in Lahore, Devi Lahore, the first principal, the dedicated saint Mahatma Hansraj, he was well remembered. इनको हम सम्मान करते हैं इसलिए कि वो संपूर्ण dedicated थे बच्चों के लिए, विद्यालय के लिए, समग्र मानव जाति के लिए. खुद कभी एक पैसा डीवी से नहीं लिए तनखा के चलते हुए. He worked charitably. उनका बड़े भाई साहब 25 रुपया देते थे उस जमाने में उनका गुजारे के लिए. उनका उनके पास इस तरह दो पेन होता था, एक व्यक्तिगत पेन, एक ऑफिशियल पेन. जब ऑफिशियल पेन ऑफिस का काम में लगता था, इस बीच अगर अपना व्यक्तिगत काम करना पड़े तो ऑफिस पेन बंद हो जाता था, अपना व्यक्तिगत कलम चलता था. इतना ऑनेस्ट थे, इतना इंटीग्रेटेड थे, इतना डेडिकेटेड. दैट इज व्हाट डीएवी डीएवी नाम को ही सिखाया. वेल, अगर पहला बच्चा रामनाथ कोविंद है, सिर्फ शहीद भगत सिंह है, आज के दिन में द प्रेजेंट द टॉपमोस्ट सिटीजन प्रेसिडेंट हिज एक्सेलेंसी रामनाथ कोविंद जी, वो भी हमारा छात्र रहे, डीवी कॉलेज कानपुर से पास आउट है. आपका अपना बच्चा है महेंद्र सिंह धोनी, रांची का है, डीवी का बच्चा है. सुशांत सिंह राजपूत हो, शाहरुख खान हो, भारती सिंह हो, कपिल देव हो, आई के गुजराल हो, वाजपेयी साहब हो, सब डीवी के पास आउट है. 4 मिलियन एलुमनाई. हम अगर बात करेंगे, एक साल ज्यादा लग जाएगा, इसलिए मैं हाल ही में एक नोटिस दिया हूं डीवी यूनाइटेड मैगजीन प्रेस्क्राइब करने, सब्सक्राइब करने के लिए. आप कीजिए डीवी के बारे में और देश के बारे में, इंटरनेशनल सिनेरियो में हम क्या है, सब कुछ जानने के लिए. बेहतरीन मैगजीन है, बहुत अच्छा मैगजीन है, जो हमको सचेत करता है, जागरूक करता है कि हम क्या है. हमारा स्टैचस, हमारा स्टैच्यूर, हमारा आदर्श सब कुछ बयान करता है. वेल, दिस इज आर जगदीश कुमार रेड्डी. रिसेंटली जॉइन द स्कूल एज माई कलीग ऑलरेडी डिफाइंड, इंट्रोड्यूस बिफोर यू. आई स्टार्टेड माई करियर एज ए लेक्चरर इन माई होम स्टेट, टीचिंग ग्रेजुएट्स एंड पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स. I served 14 years there as a lecturer. तब हम स्कूल में क्यों आए? To give English education to my child. I have one son who is now doctor, government doctor in my home state. My wife is also a teacher, very senior teacher, imparting economics. I am also teacher first, who teaches biology in the class. Then I am administrator. I love teaching rather than working as mentor or principal. I love teaching inside the class. I have seen many students growing up, produced lot many doctors, engineers, scientists, agriculturists, pharmacists, lot many social workers, politicians, bureaucrats. बट आप जानते हैं, मैं विश्वास रखता हूं, अगर मैं शिक्षक हूं, मैं पढ़ाता हूं, पढ़ाई का मतलब, पढ़ाई का अंत में द एंड ऑफ एजुकेशन इज कैरेक्टर, इट वॉज सेड बाय स्वामी विवेकानंद. और उनका जो गुरुदेव थे रामकृष्ण परमहंस, वो बोला करते थे, माँ भाई डरो मत, निडर बनो. इतनी दोनों बेहतरीन बात गुरु शिष्य ने दिए हैं हमको. डरना नहीं है, अगर आप सच्चाई है, व्हेन यू आर ट्रूथफुल परफेक्ट, डरना नहीं है, दुनिया आपके आगे झुक जाएगा.
बोला करते हैं ना, सत्य परेशान होता है पराजित नहीं, इट्स ट्रू। ट्रूथ मे बी ट्रबल्ड बट कैनॉट बी डिफिटेड, बट कैनॉट बी डिफिटेड। सो बी ट्रूथफुल, बी ऑनेस्ट, बी इंटीग्रेटेड, यू विल कंकर द वर्ल्ड। मैं आप विश्वास नहीं रखता हूं कि अगर आप 12वीं पास कर जाओगे, एक सर्टिफिकेट, एक मार्कशीट मिल जाएगा, तो डिग्री मिल जाएगा, आप इंजीनियर बन जाओगे, उसमें मैं विश्वास नहीं रखता। मेरा बच्चा अगर मेरे से पढ़ाई करके गया, समाज में प्रतिष्ठित हुआ, नाम किया, जग में रोशन किया, परिवार का, माता पिता का, विद्यालय का, गुरु जी का, समाज का, देश का, कैसे जानते हैं, अगर एक अच्छा इंसान बने। I believe in making a good citizen, a good human being, rather than a 100% student. Merely getting percentage, good percentage, mean nothing when the child become derailed as Osama bin Laden or Daud Ibrahim. But the child who excel in its mentality with good character, like Mother Teresa, Florence Nightingale, then the entire world will come to your feet. आपको पूजा करेंगे सर, आपका गुरुजी का पूजा करेंगे, आपका माताजी का पूजा करेंगे, पिताजी का पूजा करेंगे। एक बेहतरीन इंसान बनाना मेरा मूल लक्ष्य है। हाँ, मैं कॉलेज एनवायरमेंट से आ गया टीचिंग प्रोफेशन में, फॉर गिविंग इंग्लिश एजुकेशन। तब उस समय में इतना इंग्लिश एजुकेशन स्ट्रांग नहीं था, देवी में था विद द क्लैरियन कॉल। यहाँ जैसे महात्मा हंसराज जी पहला हमारा प्रिंसिपल थे लाहौर में, शुरू किए थे डेडिकेटेडली, ये स्कूल जब बना, यहाँ भी एक महात्मा है परमार साहब, उनका दिया हुआ जमीन और मकान से विद्यालय बना। दिल का संत जो महात्मा नारायण दास ग्रोवर, एनडी ग्रोवर साहब आए, उनका चयनित प्रार्थी में था। उनसे सिलेक्शन होने के बाद मेरे को भेजा गया था, वो भेजे थे मेरे को आईटी कैंपस जाने के लिए। वहीं से आईटी कैंपस से मैं सीधा उड़ीसा ज्वाइन किया। 2.5 साल के बाद मेरा ट्रांसफर हुआ सिक्किम। सिक्किम में 7-7.5 साल रहा, वहां से मैं वेस्ट बंगाल आया, वेस्ट बंगाल में 11 साल। उससे उसके बाद में 2015 में मैं आया छत्तीसगढ़, 2022 में झारखंड। मैं कभी सोचा नहीं था झारखंड आऊंगा, बट व्हेन आई हैव कम, आई हैव एंटर्ड द स्कूल, आई हैव सीन द एनवायरमेंट, आई फॉल इन लव विद द स्कूल, विद द चिल्ड्रन, विथ यू द पेरेंट्स, विथ माई कलीग्स। इट्स बिकॉज आई लव टीचिंग। फॉर मी बिल्डिंग द कैंपस, द आइटम्स डजंट मीन एनीथिंग। फॉर मी द लिविंग एंटिटीज लाइक द चिल्ड्रेन एंड द पेरेंट्स, माई कलीग्स आर मोस्ट इम्पोर्टेंट। द प्लांट्स, द फ्लावर्स आर लिविंग, बिकॉज आई एम टीचिंग द साइंस दैट पर्टेन्स टू लिविंग ऑर्गेनिज्म, बायोलॉजी। Here, one thing I can say, while teaching biology, I have taught one topic, that is adaptation. Means I know how to better adapt to the adverse environment. Jis din main join kiya, bachchon ko pucha morning assembly mein, I have also carried out havan. Havan ke saath, chote bachchon ke saath, assembly khatam hone ke baad mein bachchon ko pucha ki bachche yahan abhi kya ho raha tha. So they answered me, sir, we have just completed the assembly. In assembly, what you did? Na prayer. For what you have prayed? Bhagwan ko, Ishwar ko pray kar rahe the. Have you seen God? No. Sare bachche bole no. Ye to jhoot bole humko. I narrated. In India, we teach our students Pitrudev Bhava. मातृदेव हो, गुरुदेव हो, एंड इन इंडिया एवेबल अतिथि देव हो, चार चार गुरु भगवान हमारे इर्द गिर्द में घूम रहे हर पल।
So how did you say that you have not seen God? झूठ ना हुआ। तो घर में जो माँ, मम्मी हमारा पहला गुरु है, फर्स्ट टीचर। और विद्यालय में जो मदर टीचर है नर्सरी में, वो सेकंड मदर है, वो द्वितीय माँ है। माँ लोग बहुत कष्ट करते हैं, इसीलिए मेरा नमन सर सारे माँ लोगों को, बहुत परिश्रम देते हैं, 24 घंटा 365 दिन कार्यरत रहते हैं, बहुत श्रम देते हैं। हम जब बड़े हो जाते हैं, हम भूल जाते हैं माँ का दिया हुआ दान। हमारा खून में, हमारा रगों में उनका ही प्यार, उनका डेडिकेशन सब बसा हुआ है। आज हम जो है माँ का ही देन है, ये नहीं कि मैं पापा का कोई योगदान नहीं है। तो पापा लोगों का क्या योगदान है? ज्यादातर हम जानते हैं पापा एक रनिंग मनी मैसेज, ATM बोलते हैं, वो कैन अर्न मनी टू फीड द फैमिली। यस, ही वर्क्स लाइक रोलर कोस्टर, दिन रात मेहनत, कठिन श्रम देते हैं, लेकिन उसके बावजूद कभी भी वो सोचते नहीं बच्चे क्या करते क्या नहीं करते। हम भी देखे हैं, तब यहां पर भी है, अगर पापा का ट्रांसफर हो जाएगा हजारीबाग या रांची, सुबह का बस पकड़ते हैं 4 बजे उठ के, और शाम को रात को 10-11 बजे आते हैं, फिर खा पी के सो जाते हैं, फिर सुबह 3-4 बजे उठ के चले जाते हैं। संडे को जब मिलते हैं तो बच्चा पहचानता कि ये अजनबी कौन हमारे घर में आए, इतना समय तक सो रहा है संडे को, ये अंकल कौन है? छोटे बच्चे पूछते हैं मम्मी को, दे यूज टू आस्क। सो इन दैट वे वी हैव ड्रिफ्टेड अवे फ्रॉम आवर चाइल्ड, so it is a serious lapse in the family life as well as in the life of a child when it comes to nurturing, pratipalan jo bolte hain usme ye bigne hain। so mera vinamra nivedan sare papa logon ko, agar aaj jude hue mere ko sun rahe hain, ye meeting ke baad thoda introspect kijiye। bachcha hamara 12th class board class, sabse prestigious class, सीनियर क्लास में विद्यालय, इसके बाद बड़ा दुखद घटना होगा, स्कूल लाइफ जीवन में दोबारा वापस नहीं आएगा। द मोमेंट चाइल्ड विल गेट थ्रू प्लस टू, चाइल्ड विल बी एक्सपोज टू द नेशनल मेंस कटथ्रोट कंपटीशन, बाहर में गला कटा हुआ कंपटीशन। दिस एज इज द एज ऑफ परसेंटाइल, हमारे समय में परसेंटेज था, गिने चुने 17-18-19-20 बच्चे फर्स्ट डिवीजन में पाते थे, अब तो सैकड़ों फर्स्ट डिवीजन। हमारा 74-72-92-90 तो कभी नहीं जाता था, आज तो इनवेरिएबली 90+, CGPA 10, सो कॉल्ड 100 ऑफ 100। लास्ट टाइम तो 5-6 बच्चे 100-100 रखे, नीट में रखे 3 बच्चे, क्या बोले परसेंटाइल अप टू 3 decimal, 94-786, 3 percentile, 3 digit तक पर जाता है परसेंटाइल, इतना कंपटीशन है। तो इफ पेरेंट्स विल नॉट ब्रिज द गैप, हाउ द चाइल्ड विल बी डिपेंडेबल? वी हैव टू ब्रिज द गैप एज फादर। आखिर क्यों, किसके लिए? बच्चों को लेना। We are earning for our own child, for our own future, offspring के लिए, भविष्य के लिए, भविष्य हमारा बच्चे हैं। We have lived our life। So भाई साहब, दिन का श्रम के बाद, घर लौटते समय, लौटने के बाद फ्रेश होके चाय चुई पी के बैठ जाइए बच्चे के साथ, बच्चे भाई देखा आज दिन कैसा बीता आपका, बताओ। टीचर ठीक पढ़ाए, क्लास वर्क वो मार्क सब ठीक है, ओके फाइन, आप दिखाओ कॉपी दिखाओ, क्या क्या कैसे प्रोजेक्ट वर्क किए, प्रैक्टिकल रिकॉर्ड मेंटेन हुआ कि नहीं, हमको और कोई सपोर्ट करना चाहिए, मार्केट से कुछ लाना चाहिए, बताइए, लिस्ट दीजिए, मैं ले आऊंगा। बट एट द एंड ऑफ द डे यू हैव टू वर्क हार्ड। अगर इतना आधा घंटा अगर समय दिया जाए बच्चों को, मैं दावे के साथ बोलता हूँ मेरा बच्चा अव्वल निकलेगा, सक्सेस
उसका कदम चूमेगा. My child will excel in the future. If you start bridging the gap, if you start caring the child, if you start asking the child, nurturing the child. आपको अभी एक घटना, दुखद घटना के बारे में वाकिफ करता हूँ. एक है कि अभी हाल ही में हम लोग क्या पूरा विश्व We have suffered a great setback with COVID-19. Recently, मंकी पॉक्स भी आ रहा है. Do take care. आप खुद, आपका बच्चों को भी, do take care of yourself and your family. Only precaution, prevention is better. हम वायरस को क्या बोल, वायरस इज जस्ट लाइक गॉड. भगवान को देखें, नहीं देखें ना, वायरस को भी नहीं देख पा रहे. बैक्टीरिया उसका सेल है, उसके लिए केमिकल दे दो मार देगा, गोली सीधा लगेगा मर जाएगा, जैसे कि ट्यूबरक्लोसिस. लेकिन पोलियो, कैंसर, कोविड, एड्स, वायरस का कोई मेडिसिन नहीं है. प्रिवेंशन, हम वैक्सीन लेते हैं, अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रांग करते हैं इन एंटीसिपेशन. कोई गारंटी नहीं है, हो जाएगा, लोग भी मरते हैं कोविड में, वैक्सीन लेने के बाद मरते हैं, कैंसर एड्स में मर जाते हैं लोग, उसका कोई इलाज नहीं है. सो रिसेंटली वी हैव एक्सपीरियंस सेटबैक इन कोविड. कोविड हमको बहुत बहुत नुकसान किया, वी हैव सफर्ड अ लॉट. लेकिन हाँ, बहुत कुछ सिखा भी दिया, बहुत सिखा दिया. डियर पेरेंट्स, ध्यान से सुनिए मैं जो बोलने वाला हूं. सो वी हैव शिफ्टेड फिजिकल टीचिंग, ऑफलाइन टीचिंग टू ऑनलाइन टीचिंग, वर्चुअल टीचिंग. जैसे कि आज मीटिंग कर रहा हूं, बहुत सारे पेरेंट्स जुड़े हुए हैं. मैं भी जब ऑनलाइन टीचिंग कर रहा था, मेरे बच्चों को मैं पकड़ा, अच्छा भाई वीडियो ऑन करो, मैं देखूं कैसे पढ़ रहे हो, व्हाट इज द पोस्चर, ड्रेस कोड, जेस्चर. मैं वीडियो तो ऑन नहीं करते हैं, जब इंसिस्ट करते हैं, देखा जाता है कि बच्चा जाके फील्ड में निकर पहन के, पान बाहर, गुटखा खा के मौज मस्ती कर रहा है बच्चे से. This is what we have suffered a lot. बहुत कुछ परेशानियां हुआ है, बहुत कुछ सिखा दिया. आपके सामने में बच्चा लैपटॉप दे दिए, टैबलेट दे दिए, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट दे दिए, टू मेक इजी. किसके लिए? फॉर वॉट? ऑनलाइन टीचिंग, वर्चुअल टीचिंग के लिए. आपका आंखों में आड़ में बच्चा पढ़ाया तो किया, लेकिन सीधा खोलने के बाद, ऑनलाइन में क्लास जाने के बाद, ऑनलाइन क्लास जाने के बाद इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, सोशल मीडिया में एक्टिव हुआ. सो दैट हैज इनवाइटेड सम सीरियस इश्यूज, सम सीरियस थ्रेट टू साइबर क्राइम. ध्यान से सुनिए, साइबर क्राइम इज ए क्राइम वेयर योर चाइल्ड will be put behind bar on non-bailable warrant. So, उसको जानने के लिए, खुद को अपडेट करने के लिए, जैसे कि सीबीएसई का पाठ्यक्रम को जानने के लिए आप अपडेट करते हैं www.cbse.nic.in. तो मेरे पास सीबीएसई का भेजा हुआ साइबर नॉर्म, साइबर सेल का डिटेल्स रखा हुआ है. मैं आपके बच्चों को स्पेशली क्लास में बता रहा हूं, बताऊंगा भी. कुछ वेबसाइट आप नोट कर लीजिएगा, उसमें जाके देखिए, पोर्टल में लिंक में व्हाट आर द रिसेंट अपडेट्स, एंड यू विल हेल्प योर चाइल्ड अकॉर्डिंगली. www.ciet.nic.in, अदरवाइज ictcurriculum.gov. क्लियर कर देता हूं, अगर आपका बच्चा नहीं होता, आप जैसे बेहतरीन पेरेंट नहीं होते, परमार साहब जैसा दाता नहीं होते, मेरा बेहतरीन कलीग नहीं होते, या मेरा ये विद्यालय नहीं होता, तो मैं यहां नहीं आता. आज मैं यहां आके बात नहीं करता. ये विधि का निर्देश है. एवरीथिंग इज प्री ऑर्डर्ड. आई बिलीव इट. आई एम कंप्लीटली फेस्ड. इट डजंट मीन दैट आई एम गॉड फियरिंग. I'm God adoring. I respect.
I submit for all goodness of my child. आपके बच्चों के सर्वांगीण उन्नति के लिए मैं समर्पित हूं। आप बालक हैं, मैं भी एक पिता हूं। आप एक दो बच्चे का पिता है, मैं 25-27 बच्चों का पिता हूं। मैं ये साफ कर देता हूं, आपका बच्चा मेरा है पर यह विद्यालय आपका है। आपका बच्चा का भविष्य मेरा उत्तरदायित्व है, इस विद्यालय का आन बान शान आपका है, आपके हाथ में। जिस दिन ये आपको समझ में आ जाएगा, हम हाथों से हाथ मिला के काम करेंगे, कंधों से कंध मिला के काम करेंगे, द स्कूल विल टच द हाइट नोन बिफोर एंड योर चाइल्ड कुड सक्सीड एज पर हिज और हर ड्रीम और डिजायर एंड डिजर्व। So please help your child. At the end of the day, your child has to do. If your child is good, don't stop. Encourage or motivate to be better. If your child is better, again, not to stop. Swamiji bol rahe the na? Arise, awake, and stop not. Till you could succeed. If your child is better, don't stop. Go for the best. If your child is best, again, don't stop. Prove your child as best of the best. ऊपर देखिए, आसमान दिखेगा, वहां समाप्त नहीं है। परिसमाप्ति कब है? Believe me, there is another sky above the sky. सातवां आसमान में उड़ान भरने के लिए आप बच्चों को सिखाइए। मैं जब ये चीज पूर्व राष्ट्रपति कलाम साहब जो सपना देखिए, जो रात में आए उसे नहीं, सपना देखिए जो रात का नींद उड़ा दे, तब जाके बनेगा। मैं जब सिक्किम में था, उस स्कूल राष्ट्रपति पुरस्कार प्राप्त कंप्यूटर लिटरेसी के चलते हुए, यहाँ नजदीक में जो राजराफा में एच के झा, तब वहां ऊपर वहां पर भी होते, हम दोनों इकट्ठा काम किए हैं। वहां मैं बच्चों को लेके गया था इंडियन साइंस कांग्रेस में, 40 मिनट का इंट्रोडक्शन था, मेरा बच्चा का मॉडल साइंस मॉडल टॉप किया था स्टेट में। उस समय में सिक्किम में 32 डीएवी था एंड सिक्किम डीएवी वाज द बेस्ट। मे बी मेरा भी मन करता है, मैं जब जुमरी तलैय में आया हूँ, पहले मैं जानता नहीं था, अभी भी मेरा मन हो रहा है, मेरे को आशा है, मेरा विश्वास है आप जैसा बेहतरीन पेरेंट्स हैं बिल्कुल प्रोत्साहन करेंगे, प्रोत्साहित करेंगे बच्चों को। मेरा भी मन करता है कि मेरा बच्चा जूनियर के विषय खेले, बिग बी अमिताभ बच्चन के सामने में हॉट सीट में बैठ के बोलेगा माई प्रिंसिपल, आई एम ब्लेस्ड विद माई प्रिंसिपल अर्जय रेड्डी, मेरा छाती गर्व से फूल जाएगा। मेरा भी बच्चा का उसे ना मैं पसंद करूंगा इंडियन आइडल में, मेरा बच्चे को नाचते देखना चाहता हूँ सुपर डांसर में, मेरा भी मन करता है क्योंकि मैं टीचर मैं सिखाता हूँ, मेरा भी सपना है। मेरा सपना साकार करने के लिए आपका अनुमति चाहिए, सहमति चाहिए। आई हैव नॉट कम टू लीड यू नॉर लीड योर चाइल्ड नॉर आई हैव नॉट कम टू फॉलो यू, अनुधावन करने के लिए नहीं आया हूं। आपको कमांड देने के लिए नहीं आया हूं। आई हैव कम टू वर्क विथ यू हैंड इन हैंड, शोल्डर टू शोल्डर, आपके साथ मिलकर काम करना। जैसे कि मैं बोला, आपका बच्चे मेरा है और ये विद्यालय आपका है। ये साझेदारी जब होगा, हम लोग बेहतरीन परिणाम देंगे, बेहतरीन परिणाम आशा करेंगे, हमारा बच्चे का स्वर्णिम इतिहास लिखा जाएगा भविष्य में। यही मैं आशा करता हूं, ईश्वर को प्रार्थना भी करता हूं। लेकिन आपका कुछ उत्तरदायित्व है, सबसे सर्वोपरि है बच्चों को बांध के मत रखिए घर में। इफ इट इज अ रेगुलर क्लास, यू इंसिस्ट योर चाइल्ड टू अटेंड द स्कूल, दैट्स ऑल। एंड व्हेन यू आर सेंडिंग योर चाइल्ड, रिमेंबर एंड एंश्योर दैट योर चाइल्ड शुड नॉट कम टू स्कूल विथ एनी वेपन, सुई क्यों ना हो, कोई नुकीला पदार्थ क्यों ना हो, कुछ भी बैग में नहीं रहना चाहिए, बैग में पूरा फ्री रहना चाहिए, वाटर बॉटल को छोड़ के और कुछ भी नहीं रहना चाहिए अनवांटेड। सबसे इंपोर्टेंट, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट नहीं रहना चाहिए,
और पटाखा तो दूर की बात है, यहाँ बहुत बदमाशी करते हैं बच्चे। मैं इस मीटिंग के माध्यम से क्लियर कट मैसेज देना चाहता हूँ, आपके बच्चे बड़े बच्चे हैं, एग्जाम्पल हैं, बहुत सम्माननीय है, मेरे लिए बहुत आदरणीय हैं, आप लोग उससे भी सम्माननीय हैं, आदरणीय हैं। सुन लीजिए, अगर कहीं बच्चा गलती से भी पकड़ा जाएगा मेरा होते हुए परिसर में बदमाशी कर दे इस तरह कोई मोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट अगर देना चाहते हैं, दैट शुड बी वेल इनफॉर्म, प्री इनफॉर्म, मेरा इजाजत होना चाहिए, नहीं तो मैं रस्टिकेट कर दूं, आई नॉट गिव यू चांस। सस्पेंड बाद की बात है, रस्टिकेट कर दूंगा। मैं बोला ना, दो कलर का पेन है, ग्रीन में कैरियर बनता है, रेड में बर्बाद होता है। ऐसा बर्बाद करेंगे दूसरा स्कूल आपको उठाएगा भी नहीं। ये धमकी नहीं, आज पर नाम्स में बोल रहा हूं। पटाखा केवल दिवाली में पड़ घर में होता है, वो भी रेस्ट्रिक्टेड समय में और बुजुर्गों के निगरानी में होता है, कहीं मजाक बनाने के लिए नहीं। ये विद्यालय है, विद्यालय होने दीजिए। मैं विद्यालय हूँ, बच्चा का चरित्र निर्माण कर रहा हूँ, मेरे को मदद चाहिए आपका। यू जस्ट टेक इट एज ऑफिशियल इंस्ट्रक्शन फ्रॉम माई साइड। कुछ चीज एक दिन के लिए, मैं कुछ घंटे के लिए मैं डीसी साहब से गया था, डीसी साहब हमारा छात्र है, एसडीएम साहब हमारा छात्र भी है, ये भी प्रोडक्ट मिलना गया था उस समय, उसका मौका देके कुछ घटना हुआ था। आईना अगर इस तरह घटना होगा, मैं साइबर क्राइम के ऊपर सारा डिटेल्स आपको दिखा चुका हूं, आई एम नॉट गोइंग टू स्पेयर एनीवन, द स्टोरी विल बी फिनिश्ड देन एंड देयर, आई एम नॉट, आपको मैं बुलाऊंगा नहीं, सीधा वेबसाइट में आपका बच्चे का टीसी अपलोड कर दूंगा विथ रेड रिमार्क, क्योंकि बच्चा क्लास 12 में, मैं कोई खतरनाक बच्चा, कोई ओसामा बिन लाडन बनाने के लिए डिग्री नहीं दे रहा हूं यहां से, मैं अगर दे रहा हूं तो प्रणब मुखर्जी बनाने के लिए, राष्ट्र निर्माण करने के लिए व्यक्तित्व दे रहा हूं। एट एनी कॉस्ट आई वॉन्ट टू सी माई चाइल्ड ए गुड सिटीजन, एक अच्छा इंसान बनने के लिए मैं समर्पित हूं। मैं वादा करता हूं आपका आशा अपेक्षा में खरा उतरूंगा। जिस दिन नहीं उतर पाऊंगा, आपको बोलने का शिकायत का मौका नहीं दूंगा, चुपचाप ये जगह खाली करके चला जाऊंगा। यू विल सी मी वर्किंग। ये सब बात जो आज मैं बोल रहा हूं दिस आफ्टरनून, दीज वर्ड्स आर नॉट हाई साउंडिंग, इसमें मेरा कन्विक्शन है, मेरा समर्पण है, मेरा ईश्वर जानता है, मेरा जमीर जानता है, मेरा नियत क्या है बच्चों के लिए। भरपूर प्यार करता हूं, आपको भरपूर सम्मान करता हूं, लेकिन न्यूटनियन प्रिंसिपल, एवरी एक्शन हैज इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, मैं जो देता हूं उतना ही एक्सेप्ट, मेरे को ज्यादा नहीं चाहिए। गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून कुछ नहीं रखा भाई साहब, आपका बच्चा का भलाई, आपका बच्चा का चरित्र मेरे लिए सर्वोपरि है। आई विल गेट अकम्प्लिश्ड, आई विल गेट माई रिवार्ड। रहा स्कूल ड्यूज, स्कूल ड्यूज आप टाइम से देंगे, नहीं तो फाइन, जो मैनेजमेंट का डिसीजन, हम अभी डिसीजन उस तरह लेके आ रहे हैं जिसमें एक घर से, एक परिवार से दो से ज्यादा भी, एक से ज्यादा भी बच्चा था, उनको अगर साल भर का फी एक बार देंगे तो 5% डिस्काउंट। रहा आपका बच्चा लास्ट क्लास में है, एग्जाम, बोर्ड एग्जाम देने से पहले सारा फी देना चाहिए, हम क्वार्टरली फी लेते हैं यहां पर हर महीना, ये सिस्टम डिजोल्व करने वाला है जल्दी, मैनेजमेंट डिसीजन ले चुका है, करूंगा लीगली लॉफुली आपको बिठा के, आपका इजाजत लेके डेमोक्रेटिक वे में पॉलिसी बनाऊंगा, आपको इग्नोर करके नहीं, आपको लेके मैं पॉलिसी बनाऊंगा, एंड दैट विल बी वेल वेंटिलेटेड, वेल सर्कुलेटेड। सो डियर पेरेंट्स, विद द एडवेंट ऑफ नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, असेसमेंट हैज कम ए लॉन्ग वे फ्रॉम असेसमेंट ऑफ लर्निंग टू असेसमेंट फॉर लर्निंग एंड असेसमेंट एज लर्निंग। वी आर नाउ एक्सपीरियंसिंग ए पैराडाइम शिफ्ट फ्रॉम कंटेंट बेस्ड असेसमेंट टू कॉम्पिटेंसी बेस्ड असेसमेंट। सिलेबस ओरिएंटेड नहीं है, सिलेबस कंप्लीशन नहीं है, कॉम्पिटेंसी, वी हैव टू कम्पीट। मैं बोला ना, बाहर का आउटसाइड वर्ल्ड इज हैविंग
throat competition. It is era of percentile, not percentage. Percentile means up to 3 decimal, the ranking system. Ek question galat hota hai, you will come down to 1,000 lower rank. So answer very carefully. Your proximity in answer is visible. 70% correct, 80% correct, 99% correct, and 100%. See how the confusing. So you must have to alert, conscious while responding. This paradigm shift calls for a competency attainment mindset versus syllabus completion mindset. Normally, as teacher, we are oriented for syllabus completion. ये नहीं होना चाहिए. Maybe जब गया था क्लास को, मैं छोटा सा नीट का क्वेश्चन, जो frequently asked नीट क्वेश्चन बायो स्टूडेंट्स को मैं पूछा था, कैन यू टेल मी, बायो स्टूडेंट क्या सारा स्टूडेंट है, ये IIT में आता है, कैन यू टेल मी द केमिकल नेम ऑफ वाटर, सिंपल क्वेश्चन. एंड टू माई सरप्राइज नो वन, कोई भी बोले नहीं. ये तो क्लास 5 से पढ़ा जाता है केमिकल नोमेनक्लेचर, सिंबल, वैलेंसी, केमिकल नेम. सो वाटर तो पूरा एकदम सबसे कॉमन है. आई हैव आस्क्ड द नीट क्वेश्चन फ्रीक्वेंटली, एवरी अल्टरनेट ईयर दिस क्वेश्चन. दैट क्वेश्चन कॉस्ट 4 मार्क. एक नेगेटिव होना से कितना रसातल को चला जाएगा बच्चा. केमिकल नेम ऑफ वाटर कोई बता नहीं पाया. आप पीजी बच्चे को, पीजी स्टूडेंट को पूछिए ना, 4 ऑप्शन दूंगा, वो गलत ही करेगा. सो इनकॉर्पोरेटिंग द गाइडलाइंस ऑफ नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, वी हैव ए वेरी ब्रिलियंट ऑर्गेनाइजेशन, डीएवी सेंटर ऑफ एक्सलेंस एकेडमी, डीएवी सेंटर ऑफ एकेडमिक एक्सलेंस, डीएवी सेंटर ऑफ एकेडमिक एक्सलेंस. We are at par CBSE. We are the policy maker. We take the lion's share. आप CBSE result देखिए 12वीं का, पहला first 20 में 16-17 बच्चा DAV का रहेगा, टॉपर तो बिल्कुल. कभी कभार JNV का बच्चा आ जाता है, नहीं तो KV का. KV का तो नाम निशान नहीं है, JNV का बच्चा कभी कभी आ जाता है जवाहर नवोदय का, क्योंकि रेसिडेंशियल है, टीचर बिठा के पढ़ाते हैं, कभी कभी आ जाता है, कई साल का गैप में आ जाता है, कदुका आ जाते हैं, नहीं तो DAV है बराबर. मैं जिस स्कूल से आया छत्तीसगढ़ का, माय चाइल्ड हैज स्कोर 98.6. आपको बिलीव, यू कैन नॉट बिलीव, 4 सब्जेक्ट में 100 to 100, एक सब्जेक्ट में 1-2 मार्क कम आ गया, 98.6 स्कोर किया. आप सोचिए कितना मेहनत किया होगा बच्चा, कितना ब्रिलियंट होगा. हम तो जीवन काल में इतना नहीं स्कोर कर पाए, बीइंग अ टीचर, उसको पढ़ाए. द चाइल्ड हु क्रॉस द टीचर गिव्स द बेस्ट गुरु दक्षिणा टू द टीचर. ये होना चाहिए, ये मेरा फीलिंग्स है. सो दैट DAVCAE प्रेस्क्राइब्स होल हार्टेड अडॉप्शन ऑफ कॉम्पिटेंसी बेस्ड एजुकेशन, प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग, इंक्वायरी ड्रिवन. बच्चा घर से इंक्विजिटिव क्वेश्चन माइंडसेट करके ना, चाइल्ड हैज टू बियर पजेस इंक्विजिटिव माइंड, इंटीग्रेटेड, चाइल्ड सेंट्रिक. बच्चा क्या चाहता है उसी हिसाब से पढ़ाई होना चाहिए. एक्सपीरियंशियल लर्निंग एंड आर्ट इंटीग्रेटेड, ये दो तो बहुत इंपॉर्टेंट है. इसीलिए हम भी जब बायोलॉजी पढ़ाते हैं ना, थोड़ा स्पिरिचुअलिटी डाल देते हैं, बिकॉज यू नो इंडियन यूथ इज गोइंग डिराइव ड्यू टू द लैक ऑफ स्पिरिचुअल होल्ड, एंड स्पिरिचुअलिटी इज दैट एसिड दैट कैन मेल्ट, दैट कैन वाइप्स, दैट कैन रिमूव्स ऑल इविल्स ऑफ माइंड. मन में जितना कलुषित धारा रहता है, विचार रहता है, सबको साफ कर देता है. दैवत्व, डिविनिटी, स्पिरिचुअलिटी, इफ यू बिलीव इन दैट सेंस, वी स्टार्ट विथ ओम भूर्भुवस्व आनो भद्राकुणतो विश्वतः, लेट ऑल गुड थॉट्स कम फ्रॉम एवरी कॉर्नर इन्फ्यूज इन आवर माइंड. ये बोलते हैं वेद उपनिषद. वी एंड द डे विथ शांति, सर्वे भवन्तु सुखिनः. ये जो छोटा सा किताब बनाया स्कूल का, ये मैं बच्चों को देने वाला हूं. आई कार्ड, आपका स्टूडेंट्स डायरी और ये उपासना, ये तीनों चीज मैंडेटरी है, बच्चे को डेली लेके आना है. ये जानते हैं इसमें पूरा बच्चा का, ये केवल फोटो नहीं है, इसमें पूरा मंत्र सब है, वेद का वाणी है और हवन का
यज्ञ का पावन यज्ञ का प्रक्रिया है, मंत्र उच्चारण कैसे करें, तो बच्चा तो बहुत अच्छा बनेगा, बेहतरीन बनेगा। ये हमारा प्रयास है, ये मेरा विचार है, ये सब आपके समक्ष रखेंगे, आपके साथ साझा करने के लिए ये मीटिंग बुलाया था। मैं अशेष साधुवाद दूंगा, धन्यवाद दूंगा, आप सबको नमन करूंगा, प्रणाम करूंगा, आपका जीवन का बेहतरीन और कीमती समय मेरे को देने के लिए। बच्चों को ढेर सारे आशीर्वाद करूंगा, अच्छे मन से अच्छे दिल से नर्सरी से लेके यहां तक पढ़े, इतना दूर आए, कुछ समय के बाद कैंपस से भले चले जाएंगे लेकिन हमारे दिलों में हमारे मनों में और राज करेंगे। तभी माँ बाहर मिलेंगे, गर्व से बोलेंगे ये हमारा बच्चा जा रहा है, ये हमारा बच्चा है, इस बैच का बच्चा है, बैच वाइज हम पहचानते हैं इस बैच का बच्चा है, गर्व से बोलेंगे ये साहब का बच्चा है, ये माम का बच्चा है। अपने really indebted, I am place record of thanks and gratitude to you as parents, to my students also, given some time to listen me. I submit my Lord, the Supreme Power, that O Lord, grant me faith, grant my students faith, my students' parents faith, so that from day to day they may walk with you in a blessed way. Thank you very much. God bless you. Thank you very much, sir, for sharing your valuable words and experience. I'd also like to thank dear parents, those who have spared his or her time. And this process will continue either offline or online in future also, for the betterment of your ward, and your problem will be solved. You must join with us. If you have any type of query, if any queries, you must inform to me also, or you may directly meet to our principals related with the academic or any other related issues. Thank you very much for sharing your time. Thank you, sir. Thank you once again.